स्पेशल नहीं है एक बार वापस लो बाबा थोड़ा सा पीछे आ जा पीछे किधर आप एक डबल का आवाज जाके मिल जाएगा क्या नंबर लगा उसके ऊपर मिलेगा आपको इसको मिला के गाड़ी गाड़ी किसके गाड़ी गाड़ी किसके साथ लगा है ये क्या स्पेशल है? चारों स्पेशल 4 में 3 स्पेशल। वो पीछे लड़का खड़ा थे उसको चपली वाला ही बंदा खड़ा हुआ चपली भी एक रखा हुआ तेरे पास है चपली सारे सभी मेरा क्या यार प्याज एक नॉर्मल पेमेंट लगा नंबर लगा हुआ है वही आपको कह रहे हैं जिसके हाथ में पर्ची वो आपको देगा 200 आवाज दे देना भाई बढ़ा के दे देंगे भाई साहब आवाज दे देना मेरी बात है ना कि थोड़ा सफर करते क्या वो बड़ा डाल दिया गया अभी 1 मिनट में डाला और निकाले से दूरी होता है कौन सा डाला बुझा ही नहीं रहा हाँ भी ढेर होती बड़ी है दो फ्राई का है अभी एक गाने दो एक चपली वाला कौन है? क्या नंबर पड़ती है? 32 नंबर कौन है? 25 नंबर 32 तो आ गया एक मेरा घर पे है
क्या है एक तीन शामी में ना एक हल्की चटनी है स्पेशल वाले एक चटनी दे दो मेरा तीनों शामी स्पेशल है एक हल्की चटनी है तेरे चक्के चपली है गुलदार क्या रे वहां देखो चपली के साथ पहले कबाब लगा देना यार भाईजान 2 बीफ चपली 1 चिकन चपली रुके ना ऐसे ले बाबे से 120 कम में जो भी अपनी स्पेशल में करता कौन से बाबे से 120 अरे प्राइस दे देना मेरे पास अरे ये चटनी वाले से एक चटनी किसका भाई गुलदार स्पेशल था क्या नहीं गुलदार ये ना